मैं न्यूरोथेरेपिस्ट बलराम शाह, न्यूरोथेरेपी वेलनेस सेंटर ऋषिकेश उत्तराखंड। और आज हम सीखेंगे गले की समस्याओं के लिए। खांसी होना, गले में दर्द होना, गले में खसखस होना, खुजली होना या किसी प्रकार के खखराहट होना, तो गले को ठीक करने के लिए हम सबसे पहले देंगे वोकल घिसाई देनी है। आपने वोकल यानी गले की घिसाई को देनी है। किस तरीके से देना है मैं आज बताऊंगा आपको, और इसका पूरा प्रोसीजर बताऊंगा, जिससे आपको अगर किसी भी कारण से कोई समस्या गले की हो रही है तो आप उसको ठीक कर सकते हैं। इस तरीके से पूरे गले में पाउडर लगा लेंगे। और उसी तरह हमें क्या करना है, लेफ्ट से राइट में जानी है। तो किस तरीके से जाने देख लीजिए। इस प्रोसीजर को 3 बार करना है। इसमें आधा मिनट का गैप नहीं देना है। इसमें तो लगातार करते जाएंगे। अब लेफ्ट से राइट में जाएंगे, फिर लेफ्ट से राइट में, फिर लेफ्ट से राइट में। जैसे हमने मेडुला दिया था, इसी तरीके से देते हुए जाना है। इसको देने के बाद उसमें हम धीरे धीरे घिसाई करेंगे। इस तरीके से घिसाई करेंगे, तेज नहीं, बिल्कुल हल्के हल्के घिसाई करेंगे। इस तरीके से इसकी घिसाई कर देंगे पूरे में। रिलैक्स करने के लिए तो आराम से करेंगे, कोई तेज नहीं, जल्दी नहीं करेंगे, आराम आराम से करेंगे इस तरीके से। उसके बाद हथेली को इस तरीके से रख के आराम से पीछे की तरफ लाएंगे। इसको भी 3 बार करेंगे। इस प्रोसीजर को हम 3 बार दोहराएंगे पूरा का पूरा। इस तरीके से हम पूरे प्रोसीजर को करेंगे और इससे गले में धीरे धीरे जो गले की समस्या है, जो भी समस्या है, चाहे इसमें बोलने की समस्या है आपको या गले में खसखस है, किसी भी कारण से इन्फेक्शन हो गया गले में या कोई भी समस्या, गले की कोई भी समस्या है, तो उस समस्या में सारा ये प्रोसीजर काम करता है। आपने तो बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।